Hello and namaskar. Welcome to all on Aduco Gravity Study Channel. I hope you all doing well, friends and student. आज हम सीखेंगे 5 idioms जो कि बेस्ड होने वाले हैं animals, birds and insects पे. साथ ही साथ उसकी मीनिंग को और किस तरह से उसे हम सेंटेंस में यूज कर सकते हैं इस चीज को. तो चलिए स्टार्ट करते हैं. और राइट, तो हमारा फर्स्ट जो है idiom है वो है to have a bee in one's bonnet, जिसका मतलब होता है to be continually occupied और ऑब्सेस्ड बाय वन आइडिया. किसी एक आइडिया पे ही आपको इंटरेस्ट है, उसी के लिए आप काम कर रहे हैं. तो चलिए पहला सेंटेंस देख लेते हैं. मोहित हैज अ बी इन हिज बॉनेट अबाउट योगा बीइंग द ओनली हेल्दी एक्सरसाइज. सेकंड वन इज आई प्रिफर नॉट टू शो दैट आई हैव अ बी इन माय बॉनेट अबाउट दिस प्लान. तो इसका मतलब ये हो गया कि किसी एक आइडिया को लेकर ही चलना, उसी के लिए हमें प्री ऑक्यूपाइड है, उसी में हमें सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है. ठीक, तो टू हैव अ बी इन वंस बॉनेट. ऑलराइट, सेकंड वन इज टू मेक अ बी लाइन फॉर समथिंग. किसी चीज पे बिना सोचे समझे सिर्फ उसी चीज पे फोकस करना. टू गो क्विकली एंड डायरेक्टली फॉर समथिंग. ठीक, टू टेक द क्विकेस्ट एंड द मोस्ट डायरेक्ट वे टूवर्ड्स समथिंग. पहला है हमारा once tickets went on sale for the movie, fans made a beeline for the ticket office. Second one is I made a beeline for the food as soon as I arrived. तो ये हो गया हमारा सेकेंड, टू मेक अ beeline for something, किसी चीज के लिए डायरेक्टली क्विकली और एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड जाना. ओके, थर्ड वन इज टू किल टू बर्ड्स विथ वन स्टोन. दो काम को एक ही टाइम पे कर देना. ठीक, कहते हैं ना कि एक ही टाइम पे मैंने दो काम कर लिया. टू अचीव टू एम्स विथ ओनली वन एफर्ट. ओनली वन एफर्ट, टू अचीव टू एम्स विथ ओनली वन एफर्ट. ठीक, जिसमें ज्यादा आपको एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं हुई और एक ही समय पर आपने दो काम कर लिए. फर्स्ट वन इज साइकिलिंग टू वर्क किल्स टू बर्ड्स विथ वन स्टोन. It saves money and gives you some exercise. Second one is I have to go to the bank and on the way I'll pick up the groceries as well, killing two birds with one stone. Hope you got it. And fourth one is bird's eye view. इसका मतलब होता है एक सामान्य तरीके से देखना, a general view of something. A general view of something like that a bird in flight has of things below. अब चलिए इसके सेंटेंस को देखते हैं. Climb to the top of the Eiffel Tower if you want a bird's eye view of Paris. एफिल टावर पे चढ़कर तुम पेरिस शहर को एक जनरल व्यू, एक अच्छे से देख सकते हो, उसका पूरा व्यू. इट्स कॉल्ड bird's eye view. Second one is from the top of this building you can get a bird's eye view of the city. This is the fourth idiom. And the last one is, fifth one is bird of passage, which means person who roams from one place to another, not staying in any one place for long time. A person who roams from one place to another frequently, जो एक जगह पे ज्यादा दिन तक नहीं रहता हो. ठीक, उसे हम birds of passage कहते हैं. चलिए अब इसके सेंटेंस को देख लेते हैं. Is he a bird of passage or is he a permanent resident? Second one is he was a bird of passage until he married and bought a house. तो ये तो रहा 5 idioms जो कि रिलेटेड हैं आपके एनिमल्स, बर्ड्स और इंसेक्ट से. होप आप इसको यूज करके अपने इंग्लिश स्पीकिंग को और ज्यादा एनहांस कर सकते हैं. साथ ही साथ ये आपके एग्जाम में भी बहुत बेनिफिशियल हो सकता है. ठीक, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी idioms के साथ. तब तक के लिए पढ़ते रहिए एंड हैव अ ग्रेट डे एंड थैंक यू वेरी मच.